बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू एंड वेलकम बैक टू द चैनल। आज का हमारा वोकैबुलरी वर्ड है डैश। डैश का मतलब क्या होता है, पार्ट्स ऑफ स्पीच के साथ इसका क्या लिंक है और सेंटेंसेस में इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं। टू नो अबाउट दीज ऑल थिंग्स प्लीज स्टे ट्यून विद द वीडियो। ठीक है, डैश के 4 मतलब होते हैं, 4 मतलब हैं इसके। नंबर 1, टू गो क्विकली, किसी जगह पे जल्दी से जाना। टू हिट हार्ड, यानी कि किसी चीज को बहुत खौफनाक तरीके के साथ जो है आप हिट करते हैं। इसी तरह टू एक्सप्रेस एंगर, जब आप अपना कोई गुस्सा एक्सप्रेस करते हैं, गुस्सा बयान करते हैं, उसकी जगह पे भी आप डैश लगाते हैं। अभी कैसे लगाते हैं मैं आपको बताता हूँ। इसी तरह लास्ट में टू ऐड समथिंग अप लिटिल बिट, किसी चीज में थोड़ी सी चीज को ऐड करने को भी डैश कहते हैं। अब इन तमाम मीनिंग को सेंटेंसेस में कैसे इस्तेमाल करते हैं, तो ये कॉन्सेप्ट आपको मजीद क्लियर होगा। जैसे देखे मिसाल के तौर पे, ओ डैश इट, आई अगेन फॉरगॉट माई कीज एट होम। ओ यार सॉरी यार, ये क्या हो गया, आप अपना गुस्सा कर रहे हैं। शिट यार, आई अगेन फॉरगॉट माई कीज एट होम, मैं फिर अपनी चाबियां जो है घर भूल गया हूँ। ठीक है, ये आप अपना गुस्सा एक्सप्रेस कर रहे हैं। इसी तरह एड अ डैश ऑफ सॉल्ट इन इट, यानी कि इसमें थोड़ा सा नमक शामिल कर दो। जैसा कि मैंने भी आपको बताया कि डैश का मतलब किसी चीज के अंदर थोड़ी सी कोई चीज ऐड करना भी होता है, जैसे एड अ डैश ऑफ सॉल्ट इन इट, कि इसके अंदर थोड़ा सा नमक शामिल कर दो। आप डैश की जगह यहाँ पे पिंच भी लगा सकते हैं, पिंच ऑफ सॉल्ट, मतलब ये कि एक चुटकी नमक बीच में डाल दो। इसी तरह मैंने आपको बताया कि डैश का मतलब किसी चीज को हिट करना होता है, हिट हार्ड। जैसे द कार डैश्ड अगेंस्ट द वॉल, कि गाड़ी बड़ी जोर के साथ दीवार के साथ टकराई। इसी तरह डैश टू द किचन एंड ब्रिंग अ प्लेट, डैश का मतलब मैंने आपको ये भी बताया कि टू गो समवेयर क्विकली, यानी कि जल्दी से किसी तरफ जाना। अब जैसे इसका मतलब क्या हुआ, डैश टू द किचन, किचन की तरफ जल्दी से जाओ, एंड ब्रिंग अ प्लेट, और एक प्लेट लेके आओ, यानी कि जल्दी से किचन में जाओ और एक प्लेट लेके आओ। तो मेरा ख्याल है जो वर्ड डैश है ये एक वर्ब है और आपको इसका मतलब भी समझ आ गया है। तो इंशाल्लाह ताला गोना कम इन हेयर अगेन विद न्यू वर्ड। टिल देन टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह निगहबान।